ट्रेन से सफ़र करना है और जानना चाहते हैं कि आपकी ट्रेन तय वक्त पर चलेगी या देरी से, ये जानकारी अगर आपको पसंदीदा मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप पर मिलने लगे तो कितना खुशनुमा होगा। जी हाँ, ऐसा ही ऐलान भारतीय रेलवे की ऑनलाइन टिकट और कैटरिंग सर्विस देने वाली IRCTC ने किया। भारतीय रेलवे ने मेक माई ट्रिप ट्रैवल्स फर्म के साथ साझेदारी की ताकि ये जानकारी व्हाट्सएप पर मुहैया करा सके, यानी आप कि ट्रेन का लाइव रनिंग स्टेटस क्या होगा ये आप मैसेजिंग ऐप पर ही पा सकेंगे। अब यात्री अपने व्हाट्सएप पर ही ऑनलाइन जांच कर सकेंगे कि उनकी ट्रेन का लाइव स्टेटस क्या है, आने वाला स्टेशन कौन सा है और बीत गया स्टेशन कौन सा था। अब यह जानकारी के लिए रेलवे यात्रियों को 129 डायल करके मैसेज नहीं करना होगा, ना ही अपने स्मार्टफोन से कोई थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड करना होगा, जो गूगल प्ले स्टोर पर जाकर ऐप को अपडेट कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर आपको ये जानकारी पाने के लिए मेक माई ट्रिप का 7349389104 अपने फ़ोन में सेव करना होगा। व्हाट्सएप पर जाएं और मेक माई ट्रिप कंटेंट को खोलें, ट्रेन नंबर टाइप करें और सेंड करें। ऐसा करते ही ट्रेन का स्टेटस क्या है ये मैसेज आपको आपके सामने होगा। ठीक इसकी तरह PNR नंबर व्हाट्सएप पर मैसेज करें, यहाँ आपको आपकी टिकट का रियल टाइम स्टेटस मिलेगा।